अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पिछली 2 वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूं कि हमें किस तरीके से केज को सेट करना चाहिए और ब्रीडिंग के लिए किस तरीके से हम एक अच्छे पेयर का इंतखाब कर सकते हैं। मगर आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम एक अच्छा पेयर बना सकते हैं और उससे अच्छी ब्रीड ले सकते हैं। क्योंकि बाज़ दोस्तों का यह कहना है कि उनके पास बर्ड्स पेयर नहीं बना रहे, तो उन्हें क्या करना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे कॉलोनीज की। अक्सर दोस्त ऑफ सीजन से पहले बर्ड्स खरीद लेते हैं और उन्हें कॉलोनी के अंदर लगाते हैं, जो कि सबसे बेहतरीन तरीकाकार है। जब कभी भी आप पट्ठे खरीदते हैं तो उन्हें कॉलोनी के अंदर छोड़ दें, वो उसके अंदर फ्लाइंग भी करते हैं और जैसे ही उनकी एज पूरी होती है और ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट होने वाला होता है तब तक वो रेडी हो चुके होते हैं। मुख्तलिफ बर्ड्स का मुख्तलिफ हिसाब होता है। मिसाल के तौर पर आपने ऐसे बर्ड्स ले लिए जो कि अभी मुकम्मल तौर पर अडल्ट नहीं हुए या फिर वो अडल्ट हो चुके हैं और आप उनसे ब्रीड लेना चाहते हैं और आपने उन्हें एक कॉलोनी के अंदर छोड़ दिया। हमेशा याद रखें कि जब कभी भी आप बर्ड्स को कॉलोनी के अंदर भी छोड़ने लगते हैं तो आपको चाहिए कि आप ऐसे पेयर्स को खरीदें जो कि आपस में बहन भाई ना हो। और दूसरे, आप इस चीज की जरूर केयर करें कि जितने भी बर्ड्स आप उसके अंदर छोड़ रहे हैं वो तमाम के तमाम एक ही साइज के हों और एक ही उम्र के हों। यानी कि ऐसा ना करें कि आप मार्केट से मुख्तलिफ बर्ड्स खरीद लें जिसमें बच्चे भी हों, बड़े भी हों, और फिर आप उसे कॉलोनी के अंदर अगर छोड़ते हैं तो इसके अंदर बहुत सारे बर्ड्स ऐसे होंगे जो कि अपनी मर्जी से पेयर बनाएंगे। और जब कभी भी बर्ड्स अपनी मर्जी से पेयर बनाता है तो उसमें आपको ये नुकसान जरूर हो सकता है कि उनकी एज का डिफरेंस आ सकता है। इसलिए आप कोशिश किया करें कि एक ही उम्र के बर्ड्स को एक कॉलोनी के अंदर छोड़ें। इससे आपको यह फायदा होगा कि तमाम के तमाम बर्ड्स एक ही उम्र के होंगे। जब कभी भी वो अपनी पसंद से पेयर बनाएंगे तो उससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। जैसा कि इंसान लव मैरिज करते हैं, इसी तरह बर्ड्स भी अपनी पसंद का पेयर बनाना ज्यादा पसंद करते हैं। जब कभी भी बर्ड्स अपनी पसंद का पेयर बनाते हैं तो उससे यह फायदा होता है कि उनकी पेयरिंग बहुत ही जबरदस्त होती है, अच्छी बाउंडिंग होती है और वो पेयर ज्यादा अरसे तक रहता है। यानी कि अगर वो पेयर लगा हो और उसके साथ कोई दूसरी बर्ड्स भी आप छोड़ देते हैं तो वो पेयर टूटता नहीं है और हम उम्र होने की वजह से उनकी ब्रीड भी अच्छी आती है। कुछ दोस्त कॉलोनी के अंदर ब्रीड लेते हैं। अगर वो कॉलोनी के अंदर ब्रीड लेते हैं तो उन्हें चाहिए कि वो उसी हिसाब से मटकियां और बॉक्सेस उन्हें प्रोवाइड कर दें। जैसे ही मौसम बेहतर होता है उनको चाहिए कि वो अपने बर्ड्स की ब्रीडिंग स्टार्ट कर ले। अगर आप चाहते हैं कि आप कॉलोनी से बर्ड्स को निकाल के सेपरेट केजेस के अंदर छोड़ दें तो वो ज्यादा बेहतर होगा। मिसाल के तौर पर आप चाह रहे हैं कि आप कॉलोनी से एक एक पेयर को पकड़ें और उन्हें अलग अलग करें। क्योंकि कॉलोनी के अंदर बहुत ज्यादा बर्ड्स होते हैं, इसलिए आपको कॉलोनी के अंदर में से एक एक पेयर को निकालना आपके लिए थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए जो सबसे आसान तरीक़ेकार है वो ये है कि आप कोई भी इंजेक्शन ले लें, 1 कप पानी लेके उसके अंदर थोड़ा सा नील डाल लें जो कि कपड़ों को सफेद करने के लिए यूज होता है। उस नील के पानी को आप उस इंजेक्शन के अंदर फिल करें और उसके बाद अपनी कॉलोनी के करीब जाके बैठ जाएं या फिर अपनी कॉलोनी के अंदर जाके बैठ जाएं और आराम से अपने बर्ड्स को रिलैक्स होने दें। जब आपके बर्ड्स मुकम्मल तौर पे रिलैक्स होकर बैठ जाएंगे तो आप देखेंगे कि उसमें से मेल और फीमेल आपस में चोंच मिलाएंगे या फिर एक दूसरे की खारिश करेंगे, जिससे आपको पता लगेगा कि ये पेयर लगा हुआ है। आपने इंजेक्शन के थ्रू उन दोनों बर्ड्स के ऊपर नील का पानी फेंक देना है। जैसे ही आप उनके ऊपर नील का पानी फेंकेंगे उनके ऊपर निशान लग जाएगा। उसके बाद आप उन दोनों बर्ड्स को पकड़ के एक केज के अंदर सेपरेट कर दें। इसी तरीके से दूसरे पेयर को और तीसरे पेयर को, जितने भी आपके पेयर हैं उन तमाम को अलग कर लें। जो बाकी बर्ड्स रह जाएंगे जिनका पेयर नहीं लगा होगा आप उन्हें कुछ दिन के लिए छोड़ भी सकते हैं, और अगर आप नहीं छोड़ना चाहते तो उनमें से मेल्स को उठा लें और उन्हें एक सेपरेट केज के अंदर छोड़ दें और फीमेल्स को बेशक इसी कॉलोनी के अंदर रहने दें। जिस केज के अंदर आपने इनसे ब्रीड लेनी है उसी केज के अंदर आपने मेल को छोड़ना है। मेल को कम से कम 10 से 15 दिन मुकम्मल तौर पे अलग रखें, उसके करीब किसी भी फीमेल को ना जाने दें। जब वो मेल उस केज के अंदर अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा और उस केज के अंदर उसका एक रोप बन जाएगा और वो डोमिनेंट हो जाएगा तो उसके बाद आपको चाहिए कि आप एक फीमेल उठा के, जो कि उसकी हम उम्र हो या फिर अगर आप उसके साथ पेयर लगाना चाहते हैं तो उस फीमेल को उसी केज के अंदर छोड़ दें। हो सकता है कि स्टार्टिंग में वो मेल उस फीमेल को मारे, मगर आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। आप उस फीमेल को उसी केज के अंदर छोड़ें, आप देखेंगे कि 2-3 दिन के अंदर अंदर वो पेयर लग जाएगा। मिसाल के तौर पे 10 से 15 दिन हो गए और आपके पास पेयर नहीं लगा तो मैं आपको यह रिकमेंड करूंगा कि आप मेल और फीमेल दोनों को अलग कर लें और उनके साथ किसी और मेल और फीमेल को चेंज कर लें। यानी कि आपके पास जो मेल है जिसके साथ आपने ये फीमेल छोड़ी है, इसे हटा के किसी और फीमेल को उसके साथ छोड़ दें। यानी कि जो मेल आपने इस केज के अंदर छोड़ा था उसे उसी केज के अंदर रहने दें और कोई और फीमेल उठा के उस मेल के साथ उस केज के अंदर छोड़ दें। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि बर्ड्स अपनी मर्जी से पेयर लगाना ज्यादा पसंद करते हैं। बाज़ औक़ात आपके पास ऐसा भी होता है कि एक मेल और फीमेल आप ला के रख देते हैं और महीनों महीनों उसका पेयर नहीं लगता। इसका भी सबसे बड़ा रीजन यही होता है कि मेल और फीमेल आपस में एक दूसरे को पसंद नहीं करते। बेहतर तरीका यह है कि अगर ज्यादा अरसे तक आपके बर्ड्स आपस में पेयर नहीं लगा रहे तो इनको आपस में एक्सचेंज करें। इस तरह आप देखेंगे कि वो पेयर ब्रीड भी करेंगे और पेयर भी बना लेंगे।
ایک 2 سال پہلے میرے پاس ایک فیلو کی فیمیل تھی جو کہ بہت ہی بہترین، خوبصورت اور اچھے سائز کی تھی. اس کے ساتھ میں نے ایک میل لگایا تھا. وہ میل بہت ہی اگریسو تھا، بہت ہی بہترین تھا اور بریڈ کے لیے ہمیشہ ریڈی رہتا تھا. مگر اس فیمیل میں سب سے بری بات یہ تھی کہ یہ فیمیل اس میل کو کراس کرنے نہیں دیتی تھی. فیڈ بھی کرواتے تھے، پیر بھی بنا ہوا تھا، مگر اس کے باوجود اس نے اس میل کو کراس کرنے نہیں دیا. میں نے اسے بریڈنگ فارمولا بھی یوز کروایا. اگرچہ وہ میل بہت ہی زیادہ ہیٹ پہ تھا مگر فیمیل ہیٹ پہ نہیں آ رہی تھی. میں نے کیا کیا کہ اس فیمیل کو ایکسچینج کر لیا. میں نے کیا کیا کہ اس فیمیل کو 1-2 مہینے کے بعد ایکسچینج کیا اور آپ یقین مانیں کہ جیسے ہی میں نے ایک نئی فیمیل کو اس کیج کے اندر چھوڑا، انہوں نے پیر بھی لگایا اور دوسرے دن انہوں نے کراس بھی کیا. 15 سے 20 دن ہونے کے بعد جب میں نے چیک کیا تو اس کے آلریڈی انڈے بھی آ چکے تھے. اس لیے بعض اوقات آپ کو ایسا بھی کرنا پڑتا ہے کہ آپ کو پیر توڑنا پڑتا ہے اور پیر توڑ کے آپ نے ان کے ساتھ دوسرے برڈز کو ایکسچینج کرنا ہوتا ہے. ایسے کرنے سے بھی آپ کا پیر لگ جاتا ہے اور آپ کے برڈز بریڈ بھی کرتے ہیں. آپ اگر ان چیزوں کے اوپر عمل کرتے ہیں تو آپ کے برڈز اچھی پیئرنگ کریں گے. نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کے لیے باکسز زیادہ بہتر ہوتے ہیں یا مٹکیاں زیادہ بہتر ہوتی ہیں، کیونکہ ہر چیز کی بریڈ کے لیے الگ سی چیز آپ کو درکار ہوتی ہے. آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ باکسز یا مٹکیاں اور سیپریٹ کیجز اور کالونی کے اندر کیا ڈیفرنس ہوتا ہے، دونوں میں کون سی چیز آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے اور ان کے کون کون سے فائدے ہوتے ہیں اور کون سے نقصانات ہوتے ہیں، کیونکہ ہر چیز کا ایک فائدہ ہوتا ہے اور ایک نقصان ہوتا ہے. اس لیے اس چیز کے بارے میں بھی ہم تفصیلاً بات کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ ہر چیز کے اوپر سوچ سکیں اور اسی حساب سے اپنے برڈز کی پیئرنگ کر سکیں اور اپنے برڈ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں. یہ تو تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں. واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ انہیں بھی اس سے زیادہ فائدہ حاصل ہو. باقی جتنے بھی نئے دوست ہیں جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ انہیں آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. باقی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا اور اپنے برڈز کا اچھے سے خیال رکھیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.